ॐ विश्वानि देव सवितर्दुरितानि पराशु यद्भद्रं तन्नाशु। साथियों, एक बार पुनः वैदिक मंच बहराइच चैनल पर मैं आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। साथियों, प्राणायाम की श्रृंखला में हमने आपको भस्त्रिका से प्रारंभ करके और अनुलोम विलोम, कपालभाति, बाह्य प्राणायाम, ये आपको बता चुके थे। इसके बाद में आज का जो हमारा प्राणायाम है वो है उज्जाई। उज्जाई प्राणायाम हम किसी भी आसन में बैठकर कर सकते हैं। आप चाहें तो इसको वज्रासन में कर सकते हैं। यदि वज्रासन में आप नहीं बैठ सकते हैं तो सिद्धासन में कर सकते हैं या पद्मासन में कर सकते हैं। और आप चाहें तो इस तरह सुखासन में बैठकर, जिस तरह पालथी मार कर किया जाता है, बैठा जाता है, इस तरह कर सकते हैं। ध्यान ये रखना होगा कि बैक बोन जो है आपकी सीधी होनी चाहिए। और सबसे पहले हम इसको करके दिखाएंगे। उसके बाद में इसका लाभ क्या है, महत्व क्या है हमारे जीवन में, हमारे इस शरीर के अंदर जो व्याप्त व्याधियां हैं, इनको दूर भगाने में क्या महत्व है, इसका क्या भूमिका है, इसे हम बाद में बताएंगे। तो चलिए तैयार हो जाइए। सबसे पहले हम उज्जाई प्राणायाम करके दिखाएंगे और इसमें ध्यान से देखिएगा है क्या। उज्जाई प्राणायाम हम थोड़ा सा गले को संकुचित करके, फिर एक देखिए आवाज़ कैसे निकालते हैं। ये गले का संकोच करेंगे तो जिस तरह खर्राटे में आवाज़ आती है वही आवाज़ इसमें आएगी। तो इस प्राणायाम को सबसे पहले हम कैसे करते हैं देखिए। फिर दाईं नासिका को दबाकर बाईं से सांस को छोड़ देते हैं। ये नए अभ्यासी के लिए है, जो नया करेंगे उनके लिए। देखिए एक बार फिर से। जो नया शुरू करेंगे नए अभ्यासी के लिए कुंभक नहीं लगाना है। धीरे धीरे अभ्यास करने के बाद कुंभक आप लगा सकते हैं, लेकिन इसमें कुंभक लगाने का नियम है। कुंभक आप जब भी लगाएंगे तो ये जालंधर बंध और मूल बंध के साथ में कुंभक लगाया जाता है। जैसे देखिए एक बार और हम करके दिखा रहे हैं कुंभक के साथ। जालंधर बंद, मूल बंद,
एक बार फिर से देखें, कुंभक के साथ उज्जाई। एक बार फिर से ध्यान से साथियों, ये उज्जाई प्राणायाम रहा जिसे मैंने करके आपको दिखाया। आप लोग भी इसको करें। प्रारंभ में आप लोगों को कुंभक नहीं करना है, सीधे सांस ये गले को संकुचित करते हुए सीधे सांस भरें। सांस भरने को योग की भाषा में पूरक कहते हैं। और उसके बाद में दायां नाक बंद करके बाएं से इसका रेचक कर दें। सांस निकालने की क्रिया को योग की भाषा में रेचक कहते हैं और अंदर लेने की क्रिया को पूरक कहते हैं। तो बस यही करना है, पूरक और रेचक करना है। उसके बाद जब आपका अभ्यास बढ़ जाए तो फिर आप कुंभक के साथ कर सकते हैं। कुंभक जब भी करना तो जालंधर बंध और मूल बंध के साथ में कुंभक के साथ इसको करना है। अब जो ख़ास बात है कि आखिर इसको करें क्यों, तो देखिए, उज्जाई प्राणायाम जो है ख़ास करके ये थायराइड का बिल्कुल दुश्मन है। थायराइड को ये नहीं टिकने देगा, जो गंभीर समस्या है आज। और इस प्राणायाम से आपकी आवाज़ जो है वो और मधुर होती है, मीठी आवाज़ निकलती है गले से। और तीसरा फ़ायदा ये है कि गले के समस्त रोग इससे दूर होते हैं। उसके बाद में जिसको स्नोरिंग की प्रॉब्लम है, खर्राटे जो ले रहे हैं, खर्राटे जो लेते हैं, उनके लिए ये प्राणायाम बहुत ही महत्वपूर्ण प्राणायाम है। और ये मन चंचल होता है, तो मन की चंचलता को दूर करने के लिए, मन एकाग्र करने के लिए ये प्राणायाम बहुत आवश्यक है। और ख़ास चीज़ टॉन्सिलाइटिस हो जाती है, टॉन्सिल बढ़ जाती है हमारी, उसके लिए भी ये बहुत लाभदायक प्राणायाम है। कुंडलिनी जागरण में भी इसका बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान होता है। तो इसलिए आप लोग ख़ास करके थायराइड में तो ये बहुत ही अहम भूमिका है इस उज्जाई प्राणायाम की। तो अब हम चाहेंगे कि आप लोग इसको करके एक बार देखें कि क्या मैं जो कह रहा हूँ वो सही भी है या वैसे कह रहा हूँ। और अंत में आप पाएंगे कि मैं पूर्णतया सत्य बोल रहा हूँ, कहीं इसमें गलत नहीं है। तो हम चाहेंगे कि आप लोग इस प्राणायाम को अपनाएं जीवन में और तमाम परेशानियों से छुटकारा पाएं। इसी के साथ अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।